बाहर जाने की हिम्मत नहीं आ रही है, यहाँ से आगे को जाने की हिम्मत नहीं आ रही है। हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप लोग? गाइस होप कि सब बढ़िया होंगे। मैं भी एकदम मस्त हूँ। आज की वीडियो की स्टार्टिंग कर रहा हूँ मैं सोंग घाटी से। तो अभी निकल रहा हूँ मैं फिर और कैंपिंग के लिए आज नई जगह पे। देखता हूँ आज मेरी कैंपिंग कहाँ पे होती है करके। अभी कोई फिक्स प्लानिंग नहीं है कि मैं आज यहाँ पे कैंपिंग करूंगा करके। अभी बस निकल ही रहा हूँ यहाँ से। और आज की मौसम की बात की जाए तो आज का मौसम भी काफी अच्छा हो रहा है। सोंग से चलने के बाद हम पहुंच चुके हैं गिरछिना। सामने वाला गांव है, ये गांव है भूल गांव। फाइनली हम सोमेश्वर पहुंच चुके हैं और यहाँ पर काफ़ी बहुत बढ़िया खूबसूरत नज़ारा दिखने को आ रहा है और आप लोगों को भी दिखाता हूँ। तो हमको यहाँ पर एक प्यारा सा धरा मिल चुका है और यहाँ पर हम भर रहे हैं पानी। दोस्तों हमें एक बढ़िया सी खूबसूरत सी लोकेशन मिल चुकी है। हमें नदी के किनारे और हम यहाँ पर कैंप करेंगे आज रात। ये आ रही है छोटी सी एक नदी और हम लगाएंगे इस वाली जगह पे टेंट अपना। दोस्तों फाइनली मेरा टेंट लग के तैयार हो चुका है और सारा सामान अंदर सेट भी कर लिया है और आप लोगों को दिखाता हूँ मैं कितने खूबसूरत सी लोकेशन पर आज टेंट लगाया हुआ है। तो दोस्तों टाइम हमारे पास काफ़ी है, इसलिए हम थोड़ा सा एक बार चिकन पकौड़ी बना लेते हैं। जो आगे का खाना आना होगा हमारा वो रात को देखेंगे कि अभी हमारे पास काफ़ी टाइम है, तो इसकी वजह से हम थोड़ा सा कुछ बना लेते हैं पहले खाने के लिए। चिकन में मसाला लग के रेडी हो गया है हमारा, अब इसको फ्राई करते हैं। दोस्तों आप बोलोगे कि हमने कैंपिंग कहाँ पे की। कैंपिंग हमारी हो रही है अल्मोड़ा और बेताल घाट वाली रोड पे। तो हमने एक खूबसूरत से लोकेशन ढूंढा हमने अल्मोड़ा और बेताल घाट वाली रोड पे। तो हम यहाँ पर कैंपिंग कर रहे हैं और नाइट कैंपिंग होने वाली है हमारे यहाँ पे। ये भाई लोग अपने सारे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा कर रहे हैं क्योंकि ये लोग अग्निवीर वाले हैं, तो इनके डॉक्यूमेंट्स कल जमा होने हैं। थोड़ा थोड़ा अंधेरा भी होने लग गया है और हमको देख के सारे गाड़ी ऊपर पर रुक चुके हैं, 3-4 गाड़ियां, और सारे लोग इधर को झांकने लग गए। भाई यहाँ कौन आया, क्या करने के लिए आए हैं करके। तो मैंने गाड़ी पार्क यहाँ पर की है, टेंट उस पार लगाया हुआ है नदी। तो दोस्तों यहाँ पर हमने आग भी जला ली है, गैस जला ली है हमने और इसमें जला देते हैं हम चावल।
मक्का निकान सब एक ही साथ डाल दिया है। इसको बनाते हैं एक बार। तो दोस्तों अभी हो गया है टाइम, 10 बज चुका है। अभी हम खाना खा लेते हैं। अब खाना खाने का भी टाइम हो चुका है। तो दोस्तों खाना भी खा लिया है, अब हम सो जाते हैं। और कल सुबह मॉर्निंग में हमने सुबह जल्दी उठ जाएंगे 4 बजे। तो दोस्तों अब सो जाते हैं। गुड नाइट दोस्तों, फिर मॉर्निंग में मिलते हैं। और बाहर से कुछ आवाज़ें आ रही हैं, बाघ है या पता नहीं चल रहा है, क्योंकि आवाज़ तो बाघ की जैसी लग रही है, घूम घूम घूम। और 2 आवाज़ें आ रही हैं कभी कभी, और आप लोगों को भी सुनाता हूँ मैं ये आवाज़। ऐसी आवाज़ें आ रही है, कुछ आवाज़ें तो आ रही है यार, ये फिर और आ रही है। तो पता नहीं यार दोस्तों, पता नहीं क्या है। सारे लोग हम अंदर ही हैं, देख लो। और आवाज़ फिर आ रही है बाहर से। रुक जाओ। ये तो सारे लोग डर के हनुमान चालीसा लगा दी है फ़ोन में। तो सारे लोग डर के हनुमान चालीसा लगा दी है फ़ोन में। एक बार कोशिश करते हैं जाने की यहाँ पर से बाहर, और जाते हैं बाहर क्या है करके देखते हैं, क्योंकि आवाज़ कंटिन्यू आ रही है। हमको देखना ज़रूरी है। चलते हैं फटाफट से, कैमरा ऑन करके ही जाते हैं। बाहर जाने की हिम्मत नहीं आ रही है, यहाँ से आगे को जाने की हिम्मत नहीं आ रही है। करके बाल भी खड़े हो रहे हैं, और है क्या पता नहीं। जय बजरंगबली। तालन बे जो करना यार, माँ कसम। हाँ है यो, चलो आओ बाहर आओ। तो हम चलते हैं अब यहाँ से आगे को, और फटाफट टेंट खोलते हैं। ले भाई बैग पीछे में लगाओ पहले। और दोस्तों हम चलते हैं यहाँ पर से आगे को, और आवाज़ कंटिन्यू है। भाई लोगों की सब हो चुके हैं एकदम से, तो चलते हैं। तो दोस्तों जैसे हम गाड़ी के पास आए ना, आवाज़ बंद हो चुकी थी। जैसे हमने नदी क्रॉस किया उसके बाद आवाज़ बंद हो चुकी थी। और चलो हम चलते हैं फिर यहाँ से भी आगे को। भाई कुछ तो था वहाँ जो बार बार आवाज़ें कर रहा था, कभी कहीं से कभी कहीं से। इस वजह से हम वहाँ से निकल गए जल्दी। डर तो लग रहा था भाई। अभी नहीं तो अभी टाइम जो रहा है, अभी तो हमको यहाँ अल्मोड़ा पहुँच गए हैं। 3:30 ही हो रहा है। 3:30? हाँ 3:30 ही हो रहा है। तो दोस्तों टाइम भी हो चुका है, 6 बज चुके हैं। अब निकलते हैं हम ऊपर की ओर। जिस जगह पे हमको जाना है, जिस जगह पे काम है, उस जगह पे जाते हैं। इन लोगों की अभी नींद पूरी नहीं हुई है, क्योंकि एक ने तो 2 बजे से वो आवाज़ सुन ली थी, और 2 बजे से 3 बजे तक, फिर उसके बाद सबकी नींद खुल चुकी थी। रेडी हो? ओके उस्ताद, चला। यस यस। तो दोस्तों वीडियो को इतना ही रखता हूँ। वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।